दोस्तों ये हमारे पास एक फ़ैन पड़ा है जो जाम हो चुका है और ये चलते समय बहुत आवाज़ करता है, तो इसी के लिए मैंने इसे देखने के लिए उतारा है। चलिए इसमें देखते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या हुआ होगा। तो आप देख सकते हैं इसे मैं घुमा रहा हूँ तो एकदम जाम है, घूम नहीं रहा है। इसका बॉडी साथ में घूम रहा है, इसलिए मतलब ये जाम हो चुका है। तो चलिए इसे खोल के देखते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो खोलने के लिए मैं इसमें ये जो नट्स हैं इसे खोलूँगा। इसमें जो नट्स है एक और है, 3 नट्स हैं, इसे मैं खोलूँगा। मैंने ब्लेड्स पहले से अलग कर दिया है। तो चलिए इसे खोल के देखते हैं। इसका जो लॉक है उसे आप संभाल के रखिए। लॉक मतलब जो अंदर आपको रिंग एक छोटी सी दिख रही है ना, उसको आप संभाल के रखिए। क्या ये लॉक कर देता है नट को, तो बहुत काम आता है, खुल सकता है कभी कभार। तो इसे आप संभाल के खोल के रखिए। ये और नट है उसे भी हम खोल देते हैं। ये जो पूरा नट खुल चुका है। अब आपको बस इसके ऊपर वाले ये जो आपको शाफ्ट दिख रहा है, इसको आप जस्ट पकड़ के खींच सकते हैं। थोड़ा सा जाम हो चुका है, चलिए देखते हैं। देखिए अब ये खुल चुका है, ये निकल गया। आप देख सकते हैं वाइंडिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं है, वाइंडिंग एकदम तरोताज़ा है, देख सकते हैं एकदम बढ़िया है ये। तो आप देखते हैं, ये देखिए आप, ये घूमना चालू हो चुका है। आप देख सकते होंगे बहुत स्मूथली घूम रहा है ये। तो ये अपना मतलब इतना पता चल गया कि ये ओके है। तो आप देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। ये उसका स्प्रिंग है जो इसे बीच में कांटेक्ट बनाने के काम आता है। इसे साइड में रख देते हैं। तो आप देख सकते हैं ये जो इसका बेरिंग है वो जाम हो चुका है, बहुत बुरी तरीके से जाम हो चुका है। आप देख सकते हैं मैं इसे घुमाने की कोशिश कर रहा हूँ पर ये नहीं घूम रहा है। आपको अच्छे से दिखा देता हूँ। देख लीजिए। हमें अब क्या करना पड़ेगा, ये ऐसे निकलता नहीं है, मेरे पास औजार नहीं है तो इसे मैं ऐसे निकाल नहीं सकता हूँ। इसे क्या करना पड़ेगा, इसे हमें लेथ में ले जाना पड़ेगा। ये पूरे पीस को वहाँ पे जाके इसे निकलवाना पड़ेगा। निकलवाने का ज़्यादा चार्ज नहीं लगता, 20 से 30 या 40 रुपये ले लेता है। निकाल के वहाँ पे वो लोग खुद डाल देते हैं। इसकी जगह एक और नया जो बेरिंग रहता है उसे डालना पड़ेगा। जो बेरिंग भी है वो सस्ता रहता है, 30-40 रुपये का, उससे ज़्यादा नहीं आता है ये वाला बेरिंग। साइज़ के हिसाब, साइज़ पे डिपेंड करता है कितने साइज़ का है। तो आप जाके वहाँ पे पूछ सकते हैं, वहाँ पे आपको ये मिल जाएगा बेरिंग, और इसे चेंज करवा लीजिए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इसका जो बेरिंग है उसे निकाल दिया है। आप देख सकते हैं बहुत बुरी तरीके से फंसा था इसमें। इसे मैंने लेथ में ले जाके निकाला है। आप इसे मोमबत्ती के सहारे भी निकाल सकते हैं। आपको बता देता हूँ मोमबत्ती के तरीके से कैसे निकले। जैसे कि ये बेरिंग है, ये इसका बेरिंग नहीं है, दूसरे का बेरिंग है, एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ। जैसे कि ये बेरिंग है, आपको क्या करना पड़ेगा, जो मोम रहता है, मोम के कुछ टुकड़े आपको इसके अंदर डालने पड़ेंगे। उसके बाद डालने के बाद आपको कोई ऐसा चीज़ चाहिए रहेगा जो इसके अंदर फिट हो सके अच्छे से। उसके बाद इसको आपको ठोकना पड़ेगा। जैसे जैसे आप ठोकते जाएंगे धीरे धीरे निकलते जाएगा। ठीक है, ये एक तरीका है। और ओपनर से भी खुल जाता है। ओपनर मेरे पास था नहीं इसलिए मैं लेथ लेके गया था, वहाँ पे उन्होंने मशीन के जरिए से खोल दिया इसे। ठीक है, अब खोलने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, इसे अच्छी तरीके से साफ़ करना पड़ेगा। देखो दोस्तों मैंने इसे साफ़ कर लिया है अच्छे से। इसे एक बार हम ऑयल से साफ़ कर लेते हैं। ये मैं मशीन ऑयल यहाँ पे डाल रहा हूँ। ऑयल इसमें रहने नहीं देना है, इसे अच्छे से पोंछ लेना है। देख सकते हैं आप बहुत अच्छे से साफ़ हो चुका है। इसमें हम थोड़ा सा ग्रीस लगा देते हैं।
ये हमारे पास ग्रीस है। तो आप ग्रीस लगाने के बाद आपको एक बेरिंग की जरूरत पड़ेगा। देखिए मैंने नया बेरिंग खरीद लिया है। आप देख सकते हैं सील्ड बेरिंग है ये। इसे हम खोल लेते हैं। दोस्तों देख सकते हैं आप, बहुत अच्छा बेरिंग है ये और ये बहुत स्मूथ है। दोस्तों देखिए मैंने इसका ये निकाल दिया है। इस तरफ का भी मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ कैसे निकलेगा। देखिए दोस्तों, जस्ट आपको ये जो साइड वाले हिस्से हैं, देखिए निकल गए एक ही बार में। ये इसका सील है, आप इसे लगाना मत भूलिए, ये प्रोटेक्ट करता है इसे। चलिए दोस्तों इसे वापस पैक कर देते हैं। मुझे इसमें ग्रीसिंग की ज़रूरत नहीं थी इसलिए मैं इसमें नहीं लगा रहा हूँ। ये हो गया सील कवर। ठीक है, अब हमें जस्ट इसमें डालना है। इसे डालने से पहले हम जो इसके साइड वाला हिस्सा है, ये जो साइड वाला हिस्सा, इसमें हम ग्रीस लगा देंगे ताकि स्मूथली घुस जाए इसके अंदर। हमने उसमें भी लगाया था, अब इसमें भी लगाएंगे। देखिए दोस्तों, इसे हम इस तरीके से इसमें लगा देते हैं। चारों तरफ ऐसे ही लगाना है। ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं है इसमें। उसके बाद आपको जस्ट इसे इसमें रखना है और प्रेस करना है। अगर ये घुसता नहीं है, किसी फैन का ये फ्री होता है इसलिए आराम से घुस जाता है, किसी का थोड़ा हार्ड हो जाता है जैसे मेरे फैन का है। तो अब इसमें क्या करेंगे, अब इसे क्या करते हैं, ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, इसे डायरेक्ट ठोक देते हैं। तो इसे ठोकना नहीं है एक ही बार में, क्योंकि क्या होता है जो इसका शाफ्ट है, जो बीच वाला ये बेरिंग का है ना, उसका एंगल जो एक्सिस है वो थोड़ा अलग हो जाता है। तो बाद में फिर धीरे से जाम हो जाएगा तो बहुत दिक्कत होता है। तो अब आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, इसमें कचरा ना जाए इसलिए हम लोग क्या करेंगे, इसमें सबसे पहले एक पेपर रखेंगे। पेपर रखने के बाद इसमें जो एक वाशर है, वाशर इसके ऊपर रख देंगे। आप इसे हाथ से चेक करके देख सकते हैं एक सही जगह पे लगा हुआ है कि नहीं। उसके बाद आप क्या करेंगे, एक नट बोल्ट रखेंगे। उसके बाद आप जस्ट इसे ठोकते जाएंगे। देखिए दोस्तों, घुस रहा है धीरे धीरे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, आप देखते हैं ठुका के। देखिए दोस्तों, ये बहुत अच्छे तरीके से फिट हो चुका है। इसका अलाइनिंग एकदम सही हो गया है। ठीक है, और ये अब अच्छे से घूम भी रहा है। दोस्तों अब हमारा जो बेरिंग है वो एकदम सेट हो चुका है। अब क्या करेंगे, इसे अच्छी तरीके से साफ कर देंगे। दोस्तों एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो दूसरा इसका हिस्सा है ये हमारा एकदम फ्री है, इसलिए मैंने यहाँ का बेरिंग नहीं चेंज किया, क्योंकि इसकी दूसरी तरफ भी एक बेरिंग होता है, उसकी वजह से ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ज़्यादातर जो नीचे का ही बेरिंग हमेशा ख़राब होता है। देखिए एकदम फ्री है ये, तो इसलिए मैंने इसका बेरिंग नहीं चेंज किया है। तो एकदम सैगो डायरेक्ट निकाला है। उसके बाद आप हमेशा पहले चेक कर लीजिए, डायरेक्ट इसे निकाल के देख सकते हैं। सबसे पहले चेक कीजिए नीचे वाला बेरिंग ठीक है कि नहीं है। अगर वो ख़राब है उसे चेंज करके देखिए, इसे घुमा के देखिए। अगर ये भी ख़राब है तो इसे चेंज करना पड़ेगा, और वो भी आसानी है। थोड़ा सा इससे थोड़ा ज़्यादा डिफ़िकल्ट रहता है, वो मैं आपको बाद में बताऊँगा। दोस्तों चलिए अब इसे फिट करते हैं। किस तरीके से फिट करेंगे मैं बता देता हूँ।
देखिए दोस्तों, आपको इस तरीके से फिट करना है। आपको चारों साइड देखना है कि कहीं ऊपर नीचे तो नहीं है, एकदम से फिट हो जाएगा। यहाँ पे लॉक रहता है, अपने आप लॉक लग जाएगा, आपको अलग से फील आएगा इसमें। चलिए दोस्तों, अब इसे फिट करते हैं। इसे आपको फिट करने से पहले इसमें स्प्रिंग लगाना पड़ेगा। स्प्रिंग हमारे पास है, उसे हम फिट कर देते हैं। ये एकदम बीचों बीच लगेगा, बिल्कुल ऐसे। अब आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो है डायरेक्ट इसके बीच में डलेगा। दोस्तों देखिए, इसे मैंने अच्छे तरीके से कस दिया है। आप देख सकते हैं, आपको बहुत अच्छे से बोल्ट ये जो नट्स हैं इसको अच्छे से कसना पड़ेगा। चलिए दोस्तों, आपको दिखा देता हूँ, एकदम अच्छे से फिट हो चुका है ये। तो चलिए इसे कनेक्ट करते हैं और चला के देखते हैं किस तरीके से चल रहा है ये। वैसे तो फ्री हो गया है। मैं पेंचिस का यूज़ कर रहा हूँ इसे पकड़ने के लिए। देखिए दोस्तों, बहुत स्मूथली चल रहा है, आप देख सकते हैं, बहुत स्मूथ चल रहा था। इसे मैंने पेंचिस पकड़ा, इससे मैं ज़्यादा देर तक नहीं चला रहा हूँ इसे। तो दोस्तों, आपने देख लिया इसे किस तरीके से रिपेयर करना है। अगर नॉइस प्रॉब्लम होता है या फिर अगर जाम होता है तो इसे आपको इसका जो बेरिंग रहता है उसको चेंज करना पड़ता है। देखिए, ये जो प्रॉब्लम है, जो नॉइस वाला है, ये इतना छोटा प्रॉब्लम नहीं है। इसी कारण से जो कॉइल रहती है वो जल जाती है। ज़्यादा अगर पावर लगता है तो धीरे धीरे कॉइल जलना स्टार्ट हो जाता है। तो याद रखिए, अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम है तो आप इसी तरीके से आप इसे चेंज कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसे लाइक करना और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। थैंक यू दोस्तों।